नमस्कार फ्रेंड्स, जैन वन इंजर्स अकेडमी में आपका स्वागत है। आज आपके सामने एक और मैं नई वीडियो लेके आया हूँ। रेक्टेंगल पॉकेट कैसे आप बनाएं उसके बारे में है ये वीडियो। बट इससे पहले क्या है कि मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप इसको सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना ना भूलें। तो हम स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो यहाँ पे इस टॉपिक को काफ़ी क्लियरली, काफ़ी ब्रीफली केस में मैंने समझाया हुआ है, तो आप इसको ध्यान से देखें। इसमें मैं क्या बताना चाह रहा हूँ, इसमें आपको प्रॉपर तरीके से ए टू जेड क्या क्या चीज़ होती है, इसमें सारी चीज़ मैं आपको बताऊँगा किस तरह से। तो अभी जैसे ये हमारे पास एक वर्क पीस है, इसी एक वर्क पीस मैंने लिया हुआ है। तो इस वर्क पीस पे मैंने क्या है कि एक पॉकेट काटा हुआ है, एक पॉकेट मैंने काटा हुआ है। ये पॉकेट है हमारा 50 बाय 50 का, इसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों इसकी जो हमारी है 450 है। अब हम बात करेंगे कि हम इसके ऊपर टूल कितना चलाएं। इसके ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें टूल का डाया हमारा हो जाएगा 10 mm का, और जो DOC यानी डेप्थ ऑफ कट, 1 1 mm इसकी काटेंगे डेप्थ ऑफ कट। DP का मतलब था डेप्थ, यानी फाइनल कितनी बार हमको जाना है। अगर मैंने यहाँ पे 10 किया हुआ है और डेप्थ ऑफ कट हमारी 1 है तो ये 10 बार में जाएगा। अगर मान लो डेप्थ हमारी होती 20 की तो ये हमारा 20 चक्कर में जाता। अगर डेप्थ ऑफ कट मैंने कर दी यहाँ पे 5 की और डेप्थ हमारी 10 की तो ये 2 चक्कर में जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या क्लियरली पता चल जाए, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। इसी को मैंने वर्कपीस को मैंने टॉप से देखा हुआ है। टॉप से जो मैंने वर्कपीस देखा हुआ है, इसको आप साइड से देखोगे तो साइड से आपको इस तरह से शो करेगा। जो रेड रेड वाली लाइन है ये आपको बता रही है कि जो आपकी जो प्रोफाइल कटी हुई है इसकी डेप्थ कितनी है वो। तो रेक्टेंगल पॉकेट जो है हमारा वो 10 mm तक नीचे जाएगा डेप्थ में, तो वो ये है। अब इसको हमको बनाना कैसे है, वो चीज़ है। जैसे कि मैंने सर्कुलर पॉकेट आपको बताया था, अगर आपने ब्रीफली से वो चीज़ पढ़ी तो आपको काफ़ी क्लियर हो जाएगा ये। तो अभी हम क्या करेंगे कि मेन प्रोग्राम और सब प्रोग्राम के थ्रू इसको बनाएंगे। तो आप देखिए किस तरह से। सबसे पहले मैंने प्रोग्राम नंबर मैंने डाला हुआ है, 5 नंबर का प्रोग्राम है हमारा, और सीक्वेंस नंबर हमारा 1 है। G40 कैंसिलेशन कमांड, G90 हमारा प्रोग्राम जो है हम बनाते हैं वो एब्सोल्यूट प्रोग्रामिंग में। G17 हमारा VMC के अंदर एक्स और वाई प्लेन के अंदर है वो। होम पोजिशन के लिए G91, G28 वगैरह लगा रखा है मैंने। जेड में मैंने उसको बैक ले लिया, एक्स और वाई दोनों जीरो कर रखे हैं। M06 टूल चेंज के लिए 1 नंबर का टूल है हमारा। स्पिंडल के RPM हमारे 2000 हो गए। M03 जो हो गया इसके अंदर स्पिंडल रोटेट क्लॉकवाइज। इसके बाद G00Z50, इसका मतलब होता है कि हमने टूल को 50 mm ऊपर रोका हुआ है प्लस के अंदर, तो प्लस के अंदर मैंने टूल को रोक लिया। इसके बाद G0Y0X0Z1.0, तो वो ये है। इसका मतलब क्या बताया मैंने फ्रेंड्स, ये जो हमारा सेंटर है यहाँ पे आके टूल रुकेगा। ये पूरा मैंने सेक्टर रेक्टेंगुलर पॉकेट जो काटा हुआ है, तो इसको क्या है कि इस पॉकेट के अंदर मैंने एक्सिस बना दी, एक्स और वाई एक्सिस। तो ये इस पॉकेट को शो करेगी, वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये एक्स और वाई, यहाँ पे ये आपका जो एक्स वाली है वो ये है, और वाई वाली आपकी ये जो वर्टिकल में है ये वाई वाली है। और ये देखो आपको पता चल रहा होगा किस तरह से मैंने रेड रेड बता रखे हैं। पहले छोटा बॉक्स बन रहा है फिर बड़ा बॉक्स, इस तरह से। तो ये जो ए पॉइंट मैंने दे रखा है इस पे एक्स और वाई दोनों हमारे जीरो होंगे, तो मैंने यहाँ पे जीरो किया हुआ है। तो जो हमारा ए पॉइंट है यहाँ पे हमारा, वो मेरे एक्स की और वाई की को दोनों कोऑर्डिनेट जीरो है। सेम इसी तरह से बी पॉइंट भी आपको दिख रहा होगा। ये आपका सी पॉइंट है, ये आपका डी पॉइंट है, ये आपका ई है, फिर एफ, एफ के बाद जी, फिर एच, यहाँ तक मैंने एच तक ही इसको शो किया हुआ, क्योंकि इसी तरह से हमको क्या है कि आगे तक वैल्यूज़ निकालनी होगी सारी, तो उसके अकॉर्डिंग आपका प्रोग्राम सारा बन जाएगा। मैं वापस आपको लेके चलता हूँ यहीं पे मेन प्रोग्राम में। तो हमने सेंटर में ले जाके रोक दिया G0 में, Z0.0, और जो फीड मैंने 60 की दे दी है उस पर टच करा दिया। मेन प्रोग्राम में केवल हमको पोजीशन देनी होती है और केवल टच कराना होता है। इसके बाद हम M98 मैंने लगाया है। कौन सा प्रोग्राम कॉल करूँगा मैं, 6 नंबर का, तो मैंने ये 6 दिया हुआ है। 6 नंबर का हमारा प्रोग्राम डलेगा अगले में, वो 6 नंबर में डाला मैंने। और P10 का मतलब यहाँ पे होता है हमारा नंबर ऑफ रोटेशन, यानी हम 10 बार में टूल को अंदर ले जाएंगे। 10 बार में ये 10 चक्कर काट के टूल हमारा अंदर जाएगा। अब इसके बाद M98 करके मैंने पीसीस कर दिया, तो 6 नंबर का प्रोग्राम पड़ेगी मशीन। तो 6 नंबर के प्रोग्राम में जो सब प्रोग्राम है हमारा वो इस तरह से है। G91, G01 और Z1.0,
फीड इसमें दे दी मैंने 160 की। तो टूल हमारा एक एक mm काटता हुआ जाएगा। ये जेड ही डिसाइड हमारा करता है कि हमारा टूल कितना काटेगा, यानी एक एक mm कटिंग करता हुआ जाएगा। G90 यानी एब्सोल्यूट में हमारा टूल जाएगा। G01 मैंने लिख दिया यहाँ पे। अब यहाँ पे X 5.0 और Y 0.0। तो इस वाले केस में हमारा जो टूल है वो बी पॉइंट को शो कर रहा है। ये हमारा बी पॉइंट है। अब यहाँ बी पॉइंट में आप देख सकते हैं एक्स की वैल्यू हो गई 5 और वाई की वैल्यू हो गई 0। सी पॉइंट की बात करेंगे तो सी पॉइंट पे कितना हो जाएगा हमारा, इस पे हमारा एक्स हो जाएगा वाई 5 और वाई पे हो जाएगा हमारा 5। तो आप देखो नेक्स्ट पॉइंट, दोनों एक्स और वाई दोनों 5 हो जाएंगे। तो एक्स और वाई हमारा 5। इसी प्रकार से हम डी पे अगर जाएंगे तो एक्स -5 और वाई प्लस का 5। तो यहाँ पे आप देखो ये डी वाई माइनस वाले कोऑर्डिनेट में आ गया और यहाँ पे एक्स जो है हमारा वो 5 हो गया। और यहाँ से देखो ये माइनस वाई की वैल्यू, एक्स की वैल्यू -5 और वाई की वैल्यू जो है वो +5। सॉरी दोनों वैल्यू इसमें, हाँ इसमें आपके जो वाई की वैल्यू होगी वो 5 और एक्स की होगी हमारी -5 हो जाएगी। तो इसी प्रकार से हम सारी वैल्यू को डालते जाएंगे और कैंसिल कर देंगे। तो इसको सबसे शॉर्ट में जो आपका तरीका बनाने का वो ये है। ये देखो ये मैंने बना रखा है, कोऑर्डिनेट निकाल लो आप। ए से लेके जी तक मैंने निकाले हुए हैं। तो ए से लेके जी तक, ए से लेके जी तक आप पॉइंट बना दो। बहुत बढ़िया तरीका है, बहुत सिंपल तरीका है। कोऑर्डिनेट बेस पे आप निकालोगे तो काफ़ी ईजी आपको समझ में आएगा। ये इस तरह से हमारा टूल चलेगा 1 2 3 4 5 6 7 और 8, ऐसे केस से हमारा बढ़ता हुआ जाएगा। तो ये हमारा एक पॉइंट है A2। तो ये हमारा पॉइंट यहाँ शो कर रहा है 1 3 4 5 6। जो 6 वाला पॉइंट है वो F को शो कर रहा है, 7 वाला G को और 8 वाला H को शो कर रहा है। ये जो गोल गोल आपको दिख रहा है रेड रेड, ये मैंने सर्कल बनाया है। ये टूल का डायमीटर है। तो टूल का डायमीटर हमारा 10 का है। तो हमको टूल को 5 5 आगे खिसकाना होगा। यानी अगर हमको यहाँ पे ये 50 बाई 50 का बनाना है तो इसका आधा हमारा हो जाएगा 25 का। 25 का हमारा आधा हो जाएगा। तो 25 हम काटेंगे तो हम केवल 20 तक ही हमको काटना है, तो हम 20 तक काटेंगे इसको। तो इस तरह से हमारी ये जो वैल्यू है, ये मैंने यही वैल्यू कोऑर्डिनेट वाली वैल्यू इसके अंदर भर रखी है। तो आपको इस तरह से आप प्रोग्राम इसका बना सकते हो। लास्ट में मैंने M19 लगा दिया है और इसको मैंने प्रोग्राम को एंड किया हुआ है। यहाँ पे प्रोग्राम हमारा एंड होता है। ये ब्रीफली मैं आपको करके दिखा रहा हूँ किस तरह से क्या क्या किया है हमने। तो आप चाहें तो इसको नोटबुक में नोट भी कर सकते हैं ताकि आपको क्लियरली समझ में आ जाए क्या चीज़ है। यहाँ पहले मैंने मेन प्रोग्राम बना रखा है, फिर मैंने सब प्रोग्राम बनाया हुआ है।